का अजाब कुफार पर नहीं आ रहा, वो तो अल्लाह ताला उनसे आखिरत में निपट लेगा। और आखिरत तो है हमेशा की, बड़ा सो अजाब तो वही का है। वला अज़ाबुल आखिरत अकबर लौ कानू यालमून। दुनिया में कुफार पर अजाब आता था जब कोई रसूल भेज दिया जाए, अब रसूल आएगा नहीं। लेकिन अब दुनिया में जो अजाब आता है वो मुसलमान उम्मत पर आता है। वो निजाम कायम कर दो जिसमें अल्लाह की बड़ाई मानी जा रही हो, अल्लाह को माना जाए बड़ा, अल्लाह की बड़ाई नाफिज हो, अल्लाह का कानून नाफिज हो। ये जो बगावत है अल्लाह के खिलाफ, अल्लाह का हुक्म नहीं हमारा हुक्म चलेगा, हमारी मर्जी चलेगी। हाकिमियत अल्लाह की नहीं अवाम की है, अवाम के नुमाइंदे जो कानून बना देंगे वही कानून है, ये तो बगावत है।